एक गांव में एक हरा तोता रोज पेड़ पर बैठकर दो दोस्त कबूतरों को देखता था। कबूतर हमेशा साथ रहते, खाते पीते और खुश रहते। तोता अकेला था, इसलिए उसे उनकी दोस्ती बहुत अच्छी लगती थी। एक दिन तेज बारिश हुई और तोते का घोंसला उड़ गया। वो घबराकर एक पेड़ के खोखले हिस्से में बैठ गया। दोनों कबूतरों ने उसे देखा और तुरंत अपने सुरक्षित घोंसले में ले आए। तोते ने पहली बार किसी की सच्ची मदद महसूस की। उस दिन से तीनों एक साथ